लेटेस्ट मोबाइल फ़ोन्स के रिव्यूज़ जानने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। लेटेस्ट मोबाइल फ़ोन्स अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं और आप देख रहे हैं मोबाइल बार। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं Huawei के Nova 3i की। तो दोस्तों आइए हम चलते हैं इसके स्पेक्स की तरफ। तो दोस्तों 6.3 इंचज़ का डिस्प्ले मिलता है और इसके अलावा के रैम और रोम में आपको बता दूं दोस्तों 4 GB की रैम मिलती है, 128 GB का रोम मिलता है इस हैंडसेट में हमें। और इसके अलावा मैं आपको दोस्तों इसमें जो प्रोसेसर मिलता है हमें वो किरण हाई सिलिकॉन किरण 710 का इस्तेमाल किया गया है। और इसके अलावा मैं आपको दोस्तों इसका कैमरा बताऊँ दोस्तों, इसकी बैक में हमें ड्यूअल कैमरा सेटअप मिलता है 16+2 मेगापिक्सल का और फ्रंट में भी हमें 2 कैमरास मिलते हैं इसमें। दोस्तों 24 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल मिलता है इस हैंडसेट में हमें कैमरास इसके, और कैमरा तो बहुत ही अच्छे मिलते हैं। और इसके अलावा मैंने इसका बॉक्स भी खोल दिया है, तो वो मैं आपको इसकी एसेसरीज़ और हैंडसेट का शेप दिखाता हूं। तो यहाँ पे इसके बॉक्स में हमें कुछ चीज़ें मिलती हैं, ये है सिम इंजेक्टर का। और मैं आपको दिखाता चलूँ दोस्तों, यहाँ पे ये हमें बुकलेट मिलता है। और इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका ये वारंटी कार्ड, Huawei की वारंटी मिलती है इसकी। और इसके अलावा हम चेक करें इसके बॉक्स में तो कुछ भी नहीं मिलता, बाकी तो कुछ भी नहीं मिलता दोस्तों। और इसके अलावा मैं दोस्तों 2 एम्पेयर का चार्जिंग अडाप्टर मिलता है इसका। इसके अलावा हम देखें तो यहाँ पे इसके बॉक्स में भी हमें कुछ और चीज़ें भी मिलती हैं। तो ये है इसकी हैंड फ्री, आप देख सकते हैं इसकी हैंड फ्री हमें मिलती है ये। और इसके अलावा देखें दोस्तों ये माइक्रो USB केबल मिलती है, यानी कि डाटा केबल आप देख सकते हैं इसकी चार्जिंग डाटा केबल। और इसके अलावा हम देखें दोस्तों इसकी शेप को, दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके फ्रंट में हमें ड्यूअल कैमरा मिलता है, एयरपीस मिलता है। और इसके अलावा साइडों में मैं आपको दिखा दूँ दोस्तों वॉल्यूम रोकर्स और पावर ऑन ऑफ बटन मिलता है दोस्तों, आप देख सकते हैं इसका। और इसके अलावा दूसरी साइड में आपको चेक कराऊँ तो सिम स्लॉट मिलती है इसकी। दोस्तों इसमें हमें जो है ड्यूअल सिम सेटअप मिलता है, ड्यूअल सिम सेटअप नहीं मिलता, एक मेमोरी कार्ड लगाएं या फिर सिम लगाएं या फिर 2 सिमें यूज़ करें। वैसे भी 2 सिमें यूज़ करनी पड़ेंगी, अब कर लें तो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि 128 GB की मेमोरी मिलती है एसेंशियल में। डाउन साइड आप देख सकते हैं इसकी स्पीकर मिलता है, माइक मिलती है, चार्जिंग ये जैक मिलता है, 3.5 का ऑडियो जैक मिलता है। और इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं बैक साइड भी हमें बहुत ही प्यारी मिलती है, वाइट कलर में हैंडसेट है, फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, कैमरा ड्यूअल सेटअप मिलता है और फ्लैश मिलती है दोस्तों। ये देख सकते हैं यहाँ पे हैंडसेट का बैक साइड, तो मुझे इसकी बहुत ही अच्छी लगी। और चलते हैं हैंडसेट को करते हैं ऑन और देखते हैं हैंडसेट को ऑन करने के बाद बाकी मैं आपको इसकी जो है सिम स्लॉट दिखा देता हूं दोस्तों। यहाँ पे मेमोरी कार्ड और दूसरा सिम लगेगी, यानी कि 2 सिम में यूज़ करें या एक मेमोरी कार्ड या एक सिम यूज़ करें। तो दोस्तों बाकी आपकी चॉइस है, जो चीज़ें चलाना चाहें आपकी मर्ज़ी है। और अब हम चलते हैं इस हैंडसेट को ऑन हो जाए तो मैं दोस्तों आपको इसके कैमरा की रिज़ल्ट कैसी मिलती है, एंड्रॉयड वर्जन भी मैं आपको चेक कर देता हूँ इसका कि कौन सा मिलता है। यहाँ पे मैं बहुत सारी हैंडसेट में ऐप्स पहले ही इंस्टॉल की हुई हैं, तो वो हम बाद में चेक करेंगे। इसकी गेम्स भी मैं आपको चला के दिखा दूंगा इसका, और एंड्रॉयड वर्जन भी दिखा देता हूँ। और कुछ स्पेक्स भी यहाँ पे इसकी सेटिंग में हमें देखने को मिलते हैं। तो ये देख सकते हैं आप दोस्तों 4 GB का रोम मिलता है, 128 GB की रैम है, रोम है 4 GB की रैम मिलती है और 128 GB का रोम मिलता है। तो यहाँ पे हमें जो फ्री मिलती है इंटरनल मेमोरी वो है 112 GB की, और एंड्रॉयड वर्जन ओरियो मिलता है दोस्तों, ये देख सकते हैं आप। चलते हैं अब इसके कैमरा की तरफ दोस्तों, देखते हैं इसकी रिज़ल्ट।